तो अगर आपके पास कीबोर्ड के एडवर्ड्स हैं वो आप मोबाइल से कनेक्ट करते हो, कनेक्ट तो हो जाते हैं बट दोस्तों साउंड नहीं आता, किसी में साउंड आता है किसी में नहीं आता है। तो ऐसे आप बोर्ड एडवर्ड्स जो 381 मेरे जो हैं इनको आप सही कर सकते हो। मैं ओपन करता हूँ तो दोस्तों इनको एक बार रीसेट करके चेक कीजिए। जो भी आपके पास एडवर्ड्स है रीसेट कीजिए। इनके बाद रीसेट कैसे करना है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। रीसेट करने के लिए सबसे पहले तो अपने फोन में से ये डिस्कनेक्ट कर दीजिए। यहाँ पे जो दोस्तों सेंसर दिए है ना, इन सेंसर को आपको यहाँ पे मतलब होल्ड करना है। यहाँ पे मैंने सेंसर को होल्ड करा जैसे कि देख सकते हैं। तो यहाँ पे रेड लाइट सो जाएगी। रेड लाइट जैसे सो जाती है देख सकते हैं, रेड लाइट इसमें सो हो चुकी है, सेट हो चुके हैं, दोनों रीसेट हो चुके हैं। रीसेट होने के बाद फिर से आपको डिब्बी में रखना है, जो भी इसकी डिब्बी मिल जाती है ना। अब रखने के बाद ये डिब्बी आपको बंद कर दें। फिर से ओपन कर लेता हूँ। ओपन करा तो यहाँ पे देखो दोनों यहाँ पे चालू हो चुके हैं, दोनों में लाइट जल रही है। अभी मैं फिर से इसको बाहर निकालूंगा। अगर आपकी इस टाइप से ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है तो काफ़ी अच्छा है। दोस्तों आपको रीसेट होने के बाद भी ये फिर से भी वॉइस नहीं आ रही है तो उसके बाद आपको क्या करना होगा वो मैं आपकी अब बताने वाला हूँ। इसके बाद दोस्तों आपको अपना जो मोबाइल होता है इसमें ब्लूटूथ सेटिंग्स होती है वो आपको यहाँ पे डिस्कनेक्ट करना होगा। पहले आपको सेटिंग वाला ऑप्शन पे जाना होगा। सेटिंग का ऑप्शन पे जाने के बाद जाएंगे जो भी ब्लूटूथ हेडसेट की जो भी सेटिंग वगैरह होंगी